बचो, उस्मान पड़ा है गाड़ी में। बस बस ले आओ अंदर। ये भी उठाओ। ये क्या है? ये सारा यल्ला हरी अप बहुत टाइम लगाता है। तुम एक महीना से घूम रहा है एसी एसी एसी। ये जगह साफ करो, सारी जगह साफ चाहिए। यल्ला तो यल्ला जो सारा काम होएगा। हाँ कमिंग देखेगा नहीं, चैनल है ना। चल थोड़ा सेट करो, वो सेट। ओ दूसरा सीट पीछे जाता है, वो वाला सीट पीछे जाएगा। कुर्सी शमी थोड़ा लगाओ, जोर करो। देख आ गया गया गया, थोड़ा सा और इतना चाहिए। गया ना, बहुत है। ये किधर होता है लास्ट गियर? इसका ठीक है, समझदार बंदा है। काम आपने बोला क्या करा तुम लोग? हाँ ना, ये सोचता ही रहेगा ये क्या करेगा।
शमी मैं डालेगा मारो। पच्चीस 22 14 19। बाहर निकलो। शमी में पकड़ो बेट लेट। तुम छोड़ो इसको। इस पुली के नीचे होता है ये देखिए। समझ गया नहीं? चलो कभी समझ। आजा, इसको तो करना है। करो करो करो, खींच के रखो। चाहिए इसको तो लगाना है। हाँ चल लगेगा ना। ada rokok tangan.
बचो, सामान पड़ा है गाड़ी में। गाड़ी बंद कर।